ड्रीमर्स एंड अचीवर्स के बीच का डिफरेंस, एक सिंपल चॉइस। सबको रिजेक्शन, सेटबैक्स, ऐसे मोमेंट्स जब हार मानना आसान लगता है, फेस करने पड़ते हैं। पर ये बात है जो उन्हें, जो सक्सेसफुल होते हैं और जो नहीं होते, अलग करती है। वे फिर से उठने का चूज करते हैं। हर बार जब आप गिरते हो, आपके पास दो ऑप्शंस होते हैं, नीचे पड़े रहना या और स्ट्रांग होकर उठना। आपके ड्रीम्स आपका इंतजार कर रहे हैं कि आप वो चॉइस बनाओ। आज आप क्या चूज करोगे?